वन ऑफ द बेस्ट वायरलेस कीबोर्ड है ये अपने प्राइस सेगमेंट में। आज जो आपके लिए मैं प्रोडक्ट लाया हूँ वो बजट फ्रेंडली प्रोडक्ट है और वन ऑफ द बेस्ट वायरलेस कीबोर्ड है फॉर एंड्रॉयड, मोबाइल फ़ोन, डेस्कटॉप, पीसी, लैपटॉप, टैबलेट, मैकबुक, आईपैड और जो मन में आए आपके लगा लो। कंपैटिबिलिटी वाइड रेंज की है इसकी, ठीक है। अनबॉक्सिंग और रिव्यू एक साथ ही है और उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसका प्राइस है 990 रुपीज़, लेकिन अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में जो लिंक मैंने दिया है उससे बाय करते हैं तो आपको हैवी डिस्काउंट मिलेगा। यहाँ पे आपको मिलता है वारंटी कार्ड, स्क्रीनशॉट ले लीजिए पढ़ना है तो, ठीक है। साथ ही आपको मिल जाता है एक पर्ची और यहाँ पे आपको मिल जाता है USB नैनो रिसीवर। ये पर्ची में आपको दे रखा है ट्रबल शूटिंग गाइड कि इन केस अगर ये काम नहीं कर रहा है तो आपको क्या क्या करना है, ये आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये रहा मेन प्रोडक्ट, काफ़ी अच्छे से बबल रैप किया गया है, कहीं ईंट पत्थर तो नहीं है, नहीं, ठीक है ना। ऐसे मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतने अच्छे से बबल रैप करेंगे। चलो इसको साइड में कर देते हैं। और ये रहा आपका मेन प्रोडक्ट, देखिए पीछे से भी अच्छा लग रहा है, ऑब्वियसली आगे से भी अच्छा लगेगा ही। तो जैसे कि मैं कह रहा था, एर्गोनॉमिक है, कंफर्टेबल है, ठीक है। हालांकि ये स्मॉल वायरलेस कीबोर्ड है, लेकिन अगर आप देखेंगे कीज़ को तो आपको लगेगा नहीं कि ये स्मॉल वायरलेस कीबोर्ड है। अक्सर लोगों की रिक्वायरमेंट होती है और शिकायत भी होती है कि उन्हें टाइपिंग करनी होती है तो जो कीज़ है वो छोटे छोटे डाले होते हैं जैसे शिफ्ट कीज़ को, लेकिन यहाँ पे आप देखिए शिफ्ट, कैप्स लॉक, एंटर, इन सबको अच्छे से प्लेस किया गया है। इनफैक्ट ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि डायरेक्शन की भी अच्छे से दे रखे हैं। हाँ, एक चीज़ है कि होम और एंड को भी इसी में संभाल लिया गया है, लेकिन वो आप कर सकते हैं इतना तो एडजस्ट, क्योंकि इतने से साइज़ में, ये देखिए इसका साइज़ देखिए, इतने से साइज़ में इतने सारे कीज़ को संभालना थोड़ा सा मुश्किल तो हो ही जाता है। और अगर आपको थोड़े बड़े कीज़ चाहिए तो इन्होंने अच्छा काम किया है। स्पेस बार भी काफ़ी अच्छा है, ऊपर मल्टीमीडिया कीज़ भी दे रखी है। आप FN+ F1 से लेके F10 तक दबा सकते हैं और मतलब आपको मिल जाएगा इसका यूसेज, ठीक है। साथ ही यहाँ पे आपको बैटरी इंडिकेशन भी मिल जाता है, ठीक है। बैटरी इंडिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पे आपके लगेंगे, ये रहा, यहाँ पे आप अपना नैनो रिसीवर स्टोर कर सकते हैं अगर आप घुमा देने वाले टाइप के इंसान हैं। तो यहाँ पे कौन सी बैटरी लगेगी, यहाँ पे छोटी वाली बैटरी लगेगी। चलो ट्राई कर लेते हैं एक बार, उसके बाद मैं इसको कंप्यूटर से कनेक्ट करता हूँ। अच्छा, ये है आपका माल्टेक 2.4 GHz स्मॉल वायरलेस कीबोर्ड रिव्यू। और एक बार मैं चेक कर लेता हूँ कि यही बैटरी जाएगी, एक तो चलेगी और इसको एक और की रिक्वायरमेंट है। वाओ, हाँ, बट एक चीज़ मानना पड़ेगा, मुझे एक्सपेक्टेशन थी कि इसमें एक ही बैटरी लगेगा, बट चलो दो भी लग गया तो परफॉर्मेंस अच्छा मिलेगा होपफुली। बंद हो जा, ठीक है। लॉक एंड लोड। अब इस पर्ची से निकालते हैं अपना USB नैनो रिसीवर और कनेक्ट करते हैं इसको। सिस्टम ऑन हो गया है, यहाँ पे कनेक्ट करेंगे आप अपना USB नैनो रिसीवर और वो देखिए सेटिंग अप डिवाइस आ गया। जहाँ तक मुझे लगता है प्लग एंड प्ले है तो इस वजह से कोई इशू नहीं आने वाला है। डिवाइसेस रेडी आ गया है, इसका मतलब आप शुरू कर सकते हैं। कंपैटिबिलिटी में विंडोज़, PC, मैक, एंड्रॉयड, iOS, ठीक है, टैबलेट कुछ भी लगा लो। और ऑपरेटिंग सिस्टम में आप कहीं से भी शुरू कर लो, विंडोज़ XP, विंडोज़ 7, विंडोज़ 8, विंडोज़ 10, विंडोज़ 11, विंडोज़ विस्टा, मैक OS, मतलब लगे रहो, ठीक है। और हाँ, लिनक्स, क्रोम OS, ठीक है, क्रोमबुक, यहाँ तक कि विंडोज़ 2000 में भी चल जाएगा, ठीक है। अरे हाँ, इसका LED तो ऑन कर लेते हैं। ये राज का LED ऑन हो गया है।
वेट इसका मात्र 100 ग्राम है, 100 ग्राम है, ठीक है, तलवा के देख लेना। नंबर ऑफ कीज़ हैं इसमें 84, नंबर ऑफ बटन्स है इसमें 78। वो बताया था ना मैंने कि कुछ ड्यूअल फंक्शन है, FN दबा के ऑपरेट करना है क्योंकि जगह कम है और आपको अच्छा एक्सपीरियंस देना है, तो ये रहा। अब एक सवाल आता होगा कि क्या इसमें गेमिंग कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे आपको स्टैंड लगाने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे आपको एक एडिशनल एलिवेशन टाइप मिला है, तो इजीली आप इसको ऐसे कहीं पे भी टिका सकते हैं और गेमिंग कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं एक गेम स्टार्ट कर देता हूँ, ठीक है, और हल्का सा डेमो ये देखिए WWE 2K2। तो ये गेम स्टार्ट हो गया है। ब्रॉक लेसनर लेना पसंद करूँगा मैं, और बाकी है ब्रे वाइट और समोआ जो। तो स्टार्ट कर लेते हैं। एंट्रेंस ऑफ, ठीक है, मोमेंटम को भी फास्ट कर लेते हैं। ब्रॉक को मार रहा है। ये लीजिए, आपके सामने रख के खेल लेते हैं। चलो खेलेंगे इसको, बट हाँ गेमिंग भी इजीली हो रही है और स्मूथली हो रही है। तो जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड है ये, वन ऑफ द बेस्ट वायरलेस कीबोर्ड फॉर एंड्रॉयड, बेस्ट कीबोर्ड फॉर टैबलेट, बेस्ट कीबोर्ड फॉर PC, बेस्ट कीबोर्ड फॉर मैक, जो कहना है कह लो, ठीक है। बेस्ट कीबोर्ड फॉर टाइपिंग, बेस्ट कीबोर्ड फॉर गेमिंग, क्योंकि इसका प्राइस सेगमेंट जो है उसके हिसाब से काफ़ी अच्छा है। बाकी अगर आप प्रेफर नहीं करते वायर्ड कीबोर्ड्स तो आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है क्योंकि इसका रेंज भी है 30 फीट, ठीक है। तो इसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में पा सकते हैं, इसका बाय लिंक, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी क्वेरी है इसके रिगार्डिंग तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अर्शवुड63 को इंस्टाग्राम और अर्शवुड1 को टेलीग्राम में फॉलो ज़रूर कर लेना है, ठीक है। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।